तो हाँ जी, ये था बुलेट जिसका हो चुका है मेजर एक्सीडेंट। अपना आगे से सारा सिस्टम खत्म हो चुका है, अलॉय व्हील से लेके और मडगार्ड वगैरह, शॉकर वगैरह, हैंडी भी टूट चुकी है इसकी। और टैंक भी देखो यहाँ से डैमेज हो चुकी है, ये गला ख़राब हो गया। अगर ये डेंट होता तो उठ जाता है, इसमें थोड़ी प्रॉब्लम आती है डेंट उठाने में। चेसी भी इसकी बैंड हो चुकी है यहाँ से, ये चेक करो, ये अपना बिल्कुल अंदर चला गया है, यहाँ मिल चुकी है। और ये वाला गैप भी बिल्कुल ख़त्म, अलॉय का भी नुकसान। और ये वाली चेसी आपको दिख रही होगी यहाँ से कैसे बैंड हो चुके हैं। जब इस पर स्केल रखते तो सीधा होना चाहिए था, अभी इतना बैंड हो चुका है। ये आगे से और देखो। तो करते हैं अभी भाई की बुलेट रिपेयर। ओके, अलॉय व्हील तो फिर नया डलेगा, मडगार्ड भी। ओके।